कौन जीत रहा था? अच्छा बड़ा हाँ जो सामने देखो बोले थैंक यू सर। पेन मेरे पास नहीं है, होता भेज दे भैया। ओके ओके। क्या करते हो सर? गाँव में क्या करते हो? क्या मार्केटिंग मैकेनिक। अच्छा अच्छा अच्छा। और तुम? अच्छा बस ठीक है। बाकी क्या करते? कितने ये नौकरी है यहाँ? ये कितने हैं पता है? ये कितने? ओके आने दो ना, तंग करो बच्चों को, आने दो। हाँ जी। अच्छा पहले बताओ स्कूल में पढ़ते हो? किधर है स्कूल? दायरे में खड़े हो। इमरान खान इमरान खान साथ आ गए। मेरे बच्चे थे अब बड़े साथ आ गए। अच्छा और अच्छा इधर सब एक ही स्कूल में जाते हैं या मुख्तलिफ स्कूल है? एक बच्चों का स्कूल है गवर्नमेंट का, एक बच्चों का नहीं तो बच्चों के स्कूल में इसके अलावा तो और कोई नहीं होता एक ही हाँ ये सब उधर ही जाते हैं। जी ये सरवर खान साहब का एरिया है। अच्छा ये वो पहले निसार का भी था? जी जी। चौधरी निसार की क्या पोजीशन है? तो किसकी पोजीशन बेहतर है, निसार की या चौधरी साहब? वोट भी दिया है। वोट भी दिया है।